Hello students, welcome back to constitution classes. And as it was decided in the last class, I told you that we'll be doing parliament in this class. Now parliament consists of three bodies, which is Lok Sabha, Raj Sabha and President of India. This is provided in Article 79 of Constitution of India. So let's see what is Article 79. It says, There shall be a parliament for the union, which shall consist of president, this is the first body, and two houses to be known respectively as Council of States and House of People. So the first body is president, second body is Council of States, and third body is House of People. Now we know all president, Rashtrapati, Bharat ke Rashtrapati, and Council of States is known as Rajya Sabha in India, Rajya Sabha, or the upper house, you call it upper house also. House of People is known as Lok Sabha, or the lower house. So Article 79 provides that there will be a parliament which will consist of President, Raj Sabha and Lok Sabha. Now let's see the composition of Rajya Sabha. In this we are going to talk about details, what is the composition, how the members are elected and what is the tenure, all these will be covered under this. So let's see the composition of Raj Sabha. The maximum strength of Raj Sabha can be 250. So I'm talking about the maximum strength. And if I maximum means this is zyada nahi ho sakte. If I talk about today's scenario, 2020, currently the strength is 245. This is the current strength. Out of 250, which is the maximum strength, 238 will be the representatives of state. Matlab jo apni state ko represent kar rahe hain. And of union territories. So as we all know now, there are 8 union territories in India after this recent change of Jammu and Kashmir. We are after 370. So we have 8 union territories. Out of 8 union territories, we'll have Raj Sabha members from 2 union territories. Which are those 2 union territories? Those are Delhi and Pondicherry. Now we call Pondicherry is Puducherry. So out of these 2 union territories, we get 4 members for Raj Sabha. The rest 241 members out of 245 are from the states. And currently in India, we have 28 states. So maximum strength 250, 238 are from state and union territories. 12 are nominated members and this nomination is done by President of India. President nominate karta hai. And these members are from basically from the background of art, literature, social work or sciences. So people who are nominated by President are generally from these background, who have good knowledge about literature, social work, science or art. So out of 250, as I told you, the breakup is 238, are the representatives from state and union territories. 12 will be nominated members from literature, art, social science and science. And as I told you, there are 245. Currently we have 245 members. The breakup is 229 are from representatives of state, 4 are from union territories, yani that means from Delhi and Puducherry, and 12 are nominated by the president. Now let's see how the members of Raj Sabha are elected. The member of Raj Sabha are elected by the legislative assemblies of the states and the union territories. As I told you, whenever I am saying union territories, I mean union territory of Delhi and Pondicherry and legislative assemblies of
28 states. So now, if we talk about state legislature, there are two bodies. One is Legislative Assembly, the other one is Legislative Council. You don't have Legislative Council in all the states, but you have Legislative Assemblies in all the states. In Legislative Assembly, the members are known as MLAs, Member of Legislative Assembly, and Legislative Council, they are known as MLCs, Member of Legislative Council. Here we are only talking about Legislative Assembly, and in many states it is also known as Vidhan Sabha. It is known as Vidhan Sabha. So now the member of Vidhan Sabha of states and union territories, the member of that elects the member of Rajya Sabha. Now this election is done in accordance to the proportional representation by means of single transferable vote. Now what is proportional representation? That I have covered in president election, if you remember, if you have done my class on President of India. I have told you in details about proportional representation and about single transferable vote. If you remember, I told you single transferable vote means that you give your first preference, second preference, third preference, fourth preference, fifth preference. So that is known as single transferable vote, and proportional representation means the vote value. We determine the vote value of a member of Legislative Assemblies of every state. So the member MLA of Uttar Pradesh will have vote value, more vote value than the MLA of Sikkim. That we have spoken in detail, or we have talked in detail in my lecture which I have covered earlier in the president topic. So this election is done in accordance to proportional representation by means of single transferable vote. As I told you, the seats are allotted as per the population of the state. Jis state ka jitna zyada population hai, us state ko Raj Sabha mein usse zyada utni zyada seats milegi. Ye aapko hum log Lok Sabha mein bhi follow karte hain, aap jante hain. Sabse zyada districts kahan hai population, abhi us pe district discuss karenge. So seats are allotted as per population of the state. Now the term of Raj Sabha is the member of Raj Sabha. Raj Sabha never dissolves. The term for a Raj Sabha member is 6 years, and 1/3 of members retire every second year. Har second year mein 1/3 member retire ho jate hain, naye join kar lete hain. Now the officer, it is presided over by a chairman. So sabse bada jo officer hota hai Raj Sabha ka, that is known as chairman, and the chairman will be ex officio. The vice president will be the ex officio chairman of Raj Sabha. That means whoever will be the vice president of India will be the chairman of Raj Sabha. We also recruit, or we also appoint, not recruit, appoint deputy chairman. Deputy chairman also are the members of Raj Sabha, and they are elected by the members of Raj Sabha. So these are the details of Raj Sabha, about their presiding officers, about the elections, about the seats. I hope you have understood all the points. Let's go for a quick revision. Total members maximum 250, out of which 238 are from state, representative state and union territories. 12 are nominated by the president. Currently we have 245 members. The election is done in accordance to proportional representation by the means of single transferable vote. The members are elected for 6 years. 1/3 of members retire every second year. It is headed by, or it is presided by, a chairman. Vice president is an ex officio chairman, and we also elect a deputy chairman. This is about Raj Sabha, which is covered under Article 80 of Constitution of India. Now let's move forward for Article 81, which is talks about composition of House of People. Now House of People means Lok Sabha. So the maximum strength of Lok Sabha can be 552 members. How many members? 552. That can be the maximum strength, max. Out of which 530 will be state representatives,
and 20 will be the members from or representatives from union territories. So 28 states से 530 आएंगे और 8 union territories से 20 members आएंगे. 2 nominated Anglo-Indians. So ये article 81 कह रहा है, but जो recent हमारा 123 amendment हुआ है उसने ये एंग्लो इंडियंस वाला क्लॉज हटा दिया. सो आर्टिकल 81 स्टेट दैट विल देयर विल बी 2 नॉमिनेटेड एंग्लो इंडियंस, बट नाउ दिस अमेंडमेंट हैज कम टू इफेक्ट आल्सो फ्रॉम 25th Jan 2020. सो नाउ देयर विल बी नो नॉमिनेटेड एंग्लो इंडियंस. नाउ करेंटली वी हैव 545 मेंबर्स. इसका क्या सेग्रीगेशन है? 530 आर स्टेट रिप्रेजेंटेटिव्स, 13 are representatives of union territories. So out of 20 we have right now only 13 representatives from 8 union territories, 8 UTs, and 2 nominated Anglo-Indians are there. So this is the bifurcation of 545 members, or jo ye members hain inka ye total. As I told you, now from next, whenever the Lok Sabha will be electing Lok Sabha, or wherever there will be a nomination, these 2 Anglo-Indians won't be there for nomination, as there is amendment 123rd constitutional amendment says that. Now Lok Sabha is presided over by a speaker. The head of Lok Sabha is a speaker. Speaker is elected among the member of Lok Sabha, and the members elect a speaker, and they also elect a deputy speaker. Now what does speaker or deputy speaker do? When speaker there, the speaker holds all the meetings of Lok Sabha. सारे bills जो pass होते हैं, bills को, money bill को introduce ही Lok Sabha का speaker करता है. That is also what we have read about. I told you about in money bill. Money bill is certified by the speaker of Lok Sabha. जितनी भी meetings होती हैं, motions होते हैं, resolutions होते हैं, इस सब कुछ initiate और meetings को hold करना, पूरे प्रोसीजर्स को फॉलो कराना अमंग द मेंबर्स ऑफ लोकसभा, दैट ऑल इज डन बाय द स्पीकर ऑफ लोकसभा. एंड व्हेन द स्पीकर ऑफ लोकसभा इज नॉट देयर, द डेप्यूटी स्पीकर डज द जॉब ऑफ द स्पीकर. सेम वेर फॉर राज्यसभा, द चेयरमैन डज इट, और द वाइस चेयरमैन और द डेप्यूटी चेयरमैन डज द सेम इन राज्यसभा. दैट इज द जॉब ऑफ द स्पीकर. नाउ द इलेक्शन ऑफ मेंबर ऑफ लोकसभा आर directly elected by people, but territorial constituency based on adult franchise. Now the member of Lok Sabha are elected by us. Us means persons who have attained 18 years of age. They vote and they elect member of Lok Sabha directly. The member of Lok Sabha from Lucknow is Sri Ramnath ji, Sri Rajnath Singh ji, who is also our defense minister currently. So the people of Lucknow voted for Rajnath Singh ji, and he got the maximum vote from Lucknow constituency by adult franchise, and he became a member of Lok Sabha from Lucknow. So people, the member of Lok Sabha elected directly from the territorial constituency based on adult franchise. As I told you, adult franchise means 18 plus will vote. Now this voting age was 21, but it was amended by 61st Amendment Act 1988. इससे पहले जो voting age थी, that was 21. जितने भी लोग 21 years या plus age के होते थे, वही लोग vote करते थे. By 61st Amendment, it became that 18 plus can vote. The term of Lok Sabha is 5 years. Generally, the Lok Sabha is elected for 5 years. It can be extended during the time of national emergency. Is a procedure, and this procedure I told you when I covered the emergency chapter about national emergency. If you remember, I told you in 6 months it can be extended for 6 months, and it can be go on for indefinite time. By 6 months, 6 months, 6 months, by special majority. And it can be also dissolved earlier by the President of India.
So it is not a permanent house like Rajya Sabha. It can be dissolved. It can be extended also. So these are the points of Lok Sabha. Let's have a quick revision. Maximum membership 552. Out of 552, 530 from state representative, 20 members from union representatives or union territories, 2 nominated Anglo-Indians. Currently, we have 545 members, out of which 530 are representative of states, 13 are from UTs and 2 Anglo-Indians. By 123rd constitutional amendment, now further from next time, there will be no nominated Anglo-Indians in our Lok Sabha. It is presided over by our speaker. After that, we have a deputy speaker. Member of Lok Sabha are elected directly by the people by adult franchise. And 18 plus can vote. The normal term is 5 years, can be extended or dissolved earlier also. So, this is about Lok Sabha. Now, let's see what are the qualifications for being a member of parliament. When I say member of parliament, I mean Lok Sabha also and Raj Sabha also. So these qualifications will work for both Lok Sabha, or they are meant for Lok Sabha and Raj Sabha. Let's see what are the qualifications. Must be a citizen of India. He must make or subscribe to take oath of affirmation before a person authorized by election commission. This we are going to take a little later. I'll tell you in oath and affirmations. Minimum age for the member of Raj Sabha is 30. For Lok Sabha it is 20. तो राज्य सभा 30 एंड लोकसभा तो इससे कम के लोग मेंबर नहीं बन सकते. एनी अदर क्वालिफिकेशन विच कैन बी प्रिस्क्राइब बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. मस्ट बी अ रजिस्टर्ड वोटर इन एनी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी. तो किसी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में उनका नाम होना जरूरी है. ठीक है, वोटर लिस्ट में नाम होना जरूरी है. आपने सुना होगा वोटर, आपने अगर वोटर आईडी कार्ड बनते हैं पूरे, आप लोग अभी यू गाइस आर टू यंग, यू माइट हैव सीन योर पेरेंट्स वोटर आईडी कार्ड. सो दैट वोटर आईडी एंड योर नेम शुड बी देयर इन एनी कॉन्स्टिट्यूएंसी, एनी पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी. मस्ट नॉट होल्ड ऑफिस ऑफ प्रॉफिट अंडर एनी गवर्नमेंट, लोकल और सेंट्रल गवर्नमेंट और एनी ऑर्गेनाइजेशन विच इज रिलेटेड टू गवर्नमेंट और विच इज अ गवर्नमेंट अंडरटेकिंग. Office of profit means that you are not drawing salary from any government department. Salary draw कर रहे हैं तो आप नहीं कर सकते. इसके कुछ exception exemptions है. That if you are already a member of Lok Sabha or a Raj Sabha or from legislative assembly or a legislative council, so you also draw a salary. Those all are exempted. So there are exemptions in that also. But normally you should not hold office of profit. Must be of sound mind. दिमाग आपका ठीक होना चाहिए, mentally fit होना चाहिए. Should not be a certified a person who's certified by a doctor that is he has something, he is suffering from a mental disease which is incurable or which is in very serious in nature. So those people cannot be, they are not fit to be a member of parliament. He must not be declared insolvent. Insolvent means pauper, दिवालिया नहीं घोषित हुआ होना चाहिए. सो दीज आर द क्वालिफिकेशन ऑफ बीइंग अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट. दीज आर कॉमन फ्रॉम लोकसभा एंड राज्यसभा. नाउ लेट्स सी ऑन विच ग्राउंड्स अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कैन बी डिस्क्वालिफाइड. दैट यू बिकम अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट देन यू आर डिस्क्वालिफाइड फॉर बीइंग अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट. सो शेड्यूल 10 में बताया गया है इसके बारे में. नाउ लेट्स सी व्हाट आर द पॉइंट्स. इफ अ मेंबर ऑफ A member of parliament gives the membership, voluntary gives away the membership of political party on whose ticket he was elected in the house. So, for example, taking Mr. Bholanath contested elections from Congress. Congress party se inhone election lada. And he won the election from Bhopal. And after he wins the election, he joins BJP. He leaves Congress. So, इनको disqualify किया जा सकता है इसका. ठीक है, so voluntary give
मेंबरशिप छोड़ देते हैं उस पॉलिटिकल पार्टी से जिससे जिसका टिकट लेके इलेक्टेड हाउस में इलेक्ट. नेक्स्ट पॉइंट इज इफ ही वोट्स और एब्सटेन फ्रॉम वोटिंग इन द हाउस कॉन्ट्री टू डायरेक्शन गिवन बाय द पॉलिटिकल पार्टी. नाउ पॉलिटिकल पार्टी इज बिल्स पे वेरियस बिल्स पे दे हैव डिफरेंट ओपिनियंस ऑन लॉज. एनआरसी पे आप देख रहे हैं और आप सीए पे देख रहे हैं. एनआरसी तो नहीं है कोई बिल अभी, सीए जो बिल है तो डिफरेंट. कांग्रेस का अलग कुछ कहना है ना, कांग्रेस आई का, बीजेपी का अलग है, देन जेडीयू का अलग है, एज एन ऑन देयर मेनी पॉलिटिकल पार्टीज. सो कांग्रेस कह रही है कि हम इसके फेवर में नहीं है, उसके फेवर में नहीं है वोट करने के, बट तब भी कांग्रेस के जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वोट कर रहे हैं, तो इस पे भी इनको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है. इट्स नॉट मैंडेटरी किया जा सकता है, डिपेंड्स कि वो पार्टी इनके अगेंस्ट एक्शन लेना चाहती है या नहीं चाहती है. देन एन इंडिपेंडेंट इलेक्टेड मेंबर ज्वाइन अ पॉलिटिकल पार्टी. सो आई कंटेस्टेड द इलेक्शन ऑफ लोकसभा इंडिपेंडेंटली, आई वन द इलेक्शन एंड आफ्टर विनिंग द इलेक्शन आई ज्वाइन अ पॉलिटिकल पार्टी, आई ज्वाइन बीजेपी. दिस कैन बी अ ग्राउंड ऑफ डिफेक्शन. इफ अ नॉमिनेटेड मेंबर ज्वाइन एनी पॉलिटिकल पार्टी आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ सिक्स मंथ्स. So as I said, I told you that 12 nominated members by the President of India from art, literature, and अभी मैंने आपको बताया. तो ये कोई member जो है 6 महीने के बाद member of parliament बन जाता है, उसके 6 महीने के बाद कोई political party join कर लेता है. So he can be defected, attack कर सकता है, disqualify हो सकता है. राज्यसभा में डिस्क्वालिफिकेशन डिफेक्शन डिसाइड करता है चेयरमैन जितने मैटर्स होते हैं, और जितने भी डिस्प्यूट्स होते हैं डिफेक्शन के इन लोकसभा, दैट इज डिसाइड बाय द स्पीकर ऑफ लोकसभा. ठीक है, सो दीज आर द पॉइंट्स व्हाई दे कैन बी डिफेक्टेड. एज आई टोल्ड यू, वन, जिस पॉलिटिकल पार्टी से आपको टिकट मिला था जीते, उसी पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ली. दूसरा, जो आपकी पार्टी कह रही है अगेंस्ट वोट करने के लिए आपने फॉर में वोट कर दिया, पार्टी की बात नहीं सुन रहे. थर्ड, आप इंडिपेंडेंटली इलेक्शन लड़े, जीत गए और उसके बाद आपने पार्टी ज्वाइन कर ली. फोर्थ, यू आर अ नॉमिनेटेड मेंबर, यू आर अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आफ्टर सिक्स मंथ, आफ्टर बीइंग मेंबर ऑफ पार्लियामेंट आफ्टर द एक्सपायरी ऑफ सिक्स मंथ, 6 महीने ज्यादा हो गए आपको पार्लियामेंट, उसके बाद आप कोई पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर ले रहे हैं. जो डिस्प्यूट्स होंगे रिगार्डिंग डिफेक्शन in Raj Sabha, that will be decided by the chairman of Raj Sabha, and in Lok Sabha, that will be decided by the speaker of Lok Sabha. Now, ये जो decisions हैं Lok Sabha और Raj Sabha के, they are subject to judicial review. We all know what is judicial review, that the Supreme Court can review that कोई malpractice या malefied intention तो नहीं था, due process follow की गई है कि नहीं, so court ये check. These are the grounds of disqualification on the grounds of defection, defection laws, which is given in Schedule 10 of our Constitution. Now coming to when the seats of Member of Parliament will be vacated. Khali kab ho jati hai seats? Isko hi baat kar lete hain. Double membership ke time khali ho jati hai. Double membership se kya matlab hai? You are a member of Raj Sabha. You fought the election of Lok Sabha also. And you won, so you are a member of Lok Sabha and so in Raj Sabha. So आपको resign करना पड़ेगा Raj Sabha से. तो यहाँ पे आपकी seat खाली हो जाएगी Raj Sabha की. You are a member of Lok Sabha. You also fought state legislative assembly election. तो आपने क्या किया legislative assembly? आप MLA भी बन गए, पहले MP थे. तो आपको एक जगह से रिजाइन करना पड़ेगा. इनके कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, डेज होते हैं, 10 days, 14 days, इसके अंदर आपको रिजाइन करना होता है. अदरवाइज ऑटोमेटिकली एक हाउस की आपकी मेंबरशिप चली जाती है. तो जब भी डबल मेंबरशिप होगी आपकी, ठीक है, आप सेंट्रल लेजिस्लेचर के भी हैं, स्टेट लेजिस्लेचर में भी है, दोनों सेंट्रल लेजिस्लेचर के हैं, दोनों स्टेट लेजिस्लेचर में, तो इन सब में आपको एक सीट विकेट करनी पड़ती है, और जो सीट आप विकेट करते हैं दैट बिकम्स अ वैकेंसी. अ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कैन
रिजाइन ऑल्सो. तो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कैन रिजाइन और सीट वैकेट हो जाती है. एब्सेंस, अगर आप पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग से 60 डेज एब्सेंट विदाउट एनी नोटिस और परमिशन ऑफ द चेयरमैन और द स्पीकर, चेयरमैन होगा राज्यसभा के लिए, स्पीकर होगा आपका लोकसभा के लिए, अगर आप वहां के मेंबर हैं, तो इनकी परमिशन के बिना विदाउट एनी नोटिस 60 डेज से कॉन्स्टिट्यूएंसी किसी सेशन में एब्सेंट है, तो आपको मान लिया जाएगा आपकी सीट वैकेट हो गई है, आपका मेंबरशिप. सो दीज आर द थ्री वेज हाउ द सीट्स आर वैकेटेड ऑफ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट. डबल मेंबरशिप, स्टेट लेजिस्लेचर के दोनों हाउसेस की मेंबरशिप हो गई तो एक आप रिजाइन करोगे, स्टेट और स्टेट के भी मेंबरशिप हो हाउस के लेजिस्लेचर के और सेंट्रल के भी हो तो एक आप रिजाइन करोगे, दोनों सेंट्रल लेजिस्लेचर लोकसभा राज्यसभा दोनों के मेंबर्स हो गए तो रिजाइन करोगे. सो दिस इज अबाउट डबल सेंट्रल, यू कैन रिजाइन एंड इन एब्सेंस 60 डेज लगातार एब्सेंट है विदाउट नोटिस विदाउट परमिशन यू लूज योर मेंबरशिप ऑफ पार्लियामेंट. एज आई सेड ओथ एंड इंफॉर्मेशन, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की ओथ है और इंफॉर्मेशन दैट इज डन बाय द प्रेजिडेंट ऑफ इंडिया ही इन्हें. नाउ कमिंग टू सेशन ऑफ पार्लियामेंट, अभी तक हमने बात किया पार्लियामेंट में क्या होगा, लोकसभा होगा राज्यसभा होगा, प्रेसिडेंट मैं पढ़ा चुका हूँ, वो लोकसभा में मेंबर्स कैसे होंगे, कैसे इलेक्शंस होंगे, कितने, व्हाट विल द कोरम, व्हाट विल बी द नंबर, देन हाउ, व्हाट आर देयर क्वालिफिकेशन, हाउ दे कैन बी डिस्क्वालिफाइड ऑफ डिफेक्शन, सीट्स वैकेट कैसे होंगे. अभी बात करेंगे पार्लियामेंट का काम कैसे होगा, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स भी डिस्कस करेंगे और कब कब सेशन में हाउ दे वर्क. So the President of India is empowered to summon time to time sessions of Parliament to meet Parliament. वो बैठेंगी, sessions बुलाएंगे. Parliament के दो session में maximum gap जो है 6 महीने से ऊपर का नहीं हो सकता. So these are this is one rule. Now usually there are 3 sessions of Parliament every year which are conducted. First is known as budget session which is from February to May. Budget session होता है. नॉर्मली जो है सबसे लंबा सेशन भी इसी को मानते हैं हम लोग, ठीक है. सेकेंड सेशन इज नोन एज मॉनसून सेशन फ्रॉम जुलाई टू सितंबर एवरी ईयर एंड शॉर्टेस्ट सेशन इज नोन एज विंटर सेशन विच इज नॉर्मली नवंबर टू दिसंबर. तो इसमें पार्लियामेंट पूरा कामकाज करता है, बिल्स बनाता है, डिस्कस करता है पब्लिक इंपॉर्टेंस की जो चीजें होती हैं, सारा काम इन 3 सेशन में होता है. इसके अलावा प्रेसिडेंट के पास स्पेशल पावर्स होती है, जब हाउस सेशन में नहीं है ही कैन कॉल द हाउस, ही कैन समन द हाउस फॉर अ मीटिंग. जब भी डेडलॉक्स होता है ओवर एनी बिल ही कैन कॉल द बोथ हाउस ऑफ पार्लियामेंट अंडर वन रूफ एंड दे विल हैव अ जॉइंट सेशन व्हिच विल बी हेडेड बाय द मेंबर ऑफ और बाय द स्पीकर ऑफ लोकसभा. तो ये कुछ प्रेसिडेंट की पावर है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं पहले भी प्रेसिडेंट के चैप्टर में. सो दीज आर द सेशंस ऑफ पार्लियामेंट. Now let's understand some important terms जो आप सुनते आ रहे होंगे या कभी सुनते होंगे और उनके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ. ऐसे terms बहुत सारे हैं but I have taken some important ones. The word adjournment, ये court में भी सुनते हैं. So adjournment means that the proceedings are terminated for a specified time. In court, court is adjourned for tomorrow. For next working days, the court is adjourned. It will be working tomorrow. शायद आपने मूवीज में या कोर्ट गए तो सुना. सेम वे द पार्लियामेंट एडजर्नमेंट इज डन एंड इट इज टर्मिनेटेड फॉर अ स्पेसिफाइड टाइम. स्पेसिफाई किया जाता है कब तक एडजर्नमेंट है, यानी नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट मीटिंग कब होगी. तो ये होता है एडजर्नमेंट. एडजर्नमेंट सिने डाई, एडजर्नमेंट सिने डाई मीन्स द प्रोसीडिंग्स ऑफ पार्लियामेंट इज टर्मिनेटेड फॉर इनडेफिनेट टाइम. बताया ही नहीं है कि अब नेक्स्ट मीटिंग कब होगी. So this is known as adjournment sine die. Prorogation, end of a session. Prorogation, end of a session का उसको बात समझिएगा क्या है. Adjournment sine die, prorogation में क्या end है. ये terminate तो हो रहा है indefinite time के, लेकिन next meeting कभी ना कभी होगी उसी session में, same session में. But prorogation is end of a session. So budget session for example लिया, इसका May जिस भी date में last session हुआ
उस दिन हमने इसका प्रोरोगेशन करा दिया, उस सेशन में फिर मीटिंग नहीं होगी। सो एडजर्नमेंट सीनेट आए और प्रोरोगेशन डिसॉल्यूशन, दिस हैपेंस ओनली इन लोकसभा, दिस मीन्स दैट द लोकसभा इज डिसॉल्व्ड, मतलब अब नया हाउस बनेगा, दिल बी अ न्यू लोकसभा, न्यू हाउस, नए मेंबर्स आएंगे उसमें। राज्यसभा कभी डिसॉल्व नहीं होता, नेवर। लोकसभा कैन बी डिसॉल्व अर्लियर ऑल्सो, जैसे अभी मैंने आपको बताया था, देयर आर इंसिडेंट्स व्हेन लोकसभा कैन बी डिसॉल्व, सो डिसॉल्यूशन ऑफ लोकसभा, दीज आर द फ्यू इंपॉर्टेंट टर्म्स। लेट्स सी अदर इंपॉर्टेंट टर्म्स, यू मस्ट हैव हर्ड अबाउट क्वेश्चन आर्ट। सो व्हाट इज क्वेश्चन आर्ट, लेट्स सी दिस। द फर्स्ट आर ऑफ एवरी पार्लियामेंट्री सिटिंग, जब भी पार्लियामेंट बैठती है जो पहला घंटा होता है उसको हम क्वेश्चन आवर कहते हैं। अब क्वेश्चन आवर में क्या होता है, लोग क्वेश्चंस पूछते हैं और मिनिस्टर्स उससे, जो कंसर्न मिनिस्टर है क्वेश्चंस रिलेटेड, वो आंसर करते हैं। किस तरीके के क्वेश्चंस पूछते हैं, देयर आर थ्री काइंड्स ऑफ क्वेश्चंस। फर्स्ट क्वेश्चन इज नोन एज स्टार्ट क्वेश्चंस। नाउ हाउ स्टार्ट क्वेश्चंस आर डिफरेंशिएटेड फ्रॉम अदर क्वेश्चन, देयर इज अ एस्ट्रिक मार्क इन द स्टार्ट क्वेश्चन एंड दिस स्टार्ट क्वेश्चन रिक्वायर्स एन ओरल आंसर। जब भी स्टार्ट क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसका जवाब जो मिनिस्टर्स देते हैं ओरली देते हैं, हैंस सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस कैन नॉट फॉलो, सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस उसके बाद फॉलो नहीं करते हैं स्टार्ट क्वेश्चन। अनस्टार्ट क्वेश्चंस क्या होते हैं, इनका आंसर हमें रिटन फॉर्म में चाहिए होता है, हैंस सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस कैन, सॉरी सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस कैन फॉलो है स्टार्ट में, क्योंकि ओरली उसके बाद दूसरा क्वेश्चन का सप्लीमेंट्री आप कर सकते हैं। जो रिटन में आंसर चाहिए होता है इसमें सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस कैन नॉट फॉलो, इसमें फॉलो नहीं कर सकते स्टार्ट में फॉलो। जब कोई पूछ रहा है तो आप फिर से उसके ऊपर काउंटर करके सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ सकते हो, एंड स्टार्ट में आप रिटन आंसर मांग रहे हो, रिटन रिप्लाई मांग रहे हो, यू कैन नॉट आस्क सप्लीमेंट्री क्वेश्चन फॉलोड बाय अनस्टार्ट क्वेश्चन। देन शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन ऑल्सो बी आस्क्ड इन क्वेश्चन आवर। व्हाट इज शॉर्ट नोटिस, इसमें क्या होता है, ये शॉर्ट नोटिस जो है 10 दिन से कम का नोटिस देके आप कोई क्वेश्चन पूछते हो जिसका आंसर आपको ओरली मिलता है कंसर्न मिनिस्टर से। तो शॉर्ट नोटिस है, 10 दिन से कम का नोटिस दिया है कि हम ये क्वेश्चन आपसे पूछना चाहते हैं और आपको ओरली इसका आंसर देना पड़ेगा। सो क्वेश्चन आर जो होता है फर्स्ट आर होता है एवरी पार्लियामेंट्री सिटिंग का, और उसमें तीन तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, स्टार्ट क्वेश्चन जो डिफ्रेंशिएट करते हैं अनस्टार्ट और स्टार्ट को एस्ट्रिक से, ओरल आंसर्स होते हैं, अनस्टार्ट में रिटन में आंसर दिए जाते हैं, शॉर्ट नोटिस 10 दिन या उससे कम का नोटिस देके हम क्वेश्चन पूछते हैं इसका ओरली आंसर दिया जाता है। देन देयर इज अनदर टर्म विच यू हैव हर्ड विच इज नोन एज जीरो आर। नाउ जीरो आर इज नॉट मेंशन्ड इन द प्रोसीजर ऑफ द पार्लियामेंट। ये जो पार्लियामेंट के प्रोसीजर हैं बाकी कंट्रीज के, ब्रिटिश पार्लियामेंट, फ्रेंच पार्लियामेंट, यूएस पार्लियामेंट, इनके कहीं भी प्रोसीजर में मेंशन नहीं है इंडियन पार्लियामेंट में। दिस इज एन इंडियन इनोवेशन, ये एक इंडियन इनोवेशन है, इंडिया ने स्टार्ट किया ये पार्लियामेंट्री प्रोसीजर 1962 में। अब ये है क्या, इसमें क्या होता है कि जो क्वेश्चन आर होता है, जो पहला घंटा होता है वो जैसे ही खत्म होता है उसके बाद जीरो आर स्टार्ट, जैसे ही क्वेश्चन आर खत्म हुआ जीरो आर स्टार्ट हो जाता है, और ये कब तक लास्ट करता है, जब तक उस दिन का एजेंडा टेकन अप नहीं होता है। सो हर डे 5 मिनट का एजेंडा होता है, आज क्या टॉक करेंगे, क्या बिल्स डिस्कस करेंगे, क्या आज का एजेंडा है, तो जब तक मेन एजेंडा नहीं टेकअप करता है और क्वेश्चन आर खत्म हो गया होता है, उस बीच का जो टाइम है उसको हम जीरो आर कहते हैं। सो इफ समबडी आस्क यू व्हाट इज जीरो आर, यू कैन से पोस्ट क्वेश्चन आर and before the agenda is taken, that is the time in between is known as zero. Now important terms, कुछ और important terms मैंने आपको बताए, जैसे short duration discussions हो ना, short duration discussions, so it is also known as 2-hour discussion, basically 2 घंटे तक का ये discussion होता है, 2 घंटे से ऊपर नहीं होता, इसीलिए से शॉर्ट ड्यूरेशन बोलते हैं। इसमें क्या होता है, मेंबर्स जो पार्लियामेंट के हैं वो अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के जो मैटर्स होते हैं उनको डिस्कस करते हैं,
आज अगर मान लीजिए सेशन चल रहा होता, अभी नहीं चल रहा है, तो कोविड के डिस्कशन चल रहे है ना आपको, इस बार सेशन जल्दी खत्म कर दिया गया आपको मालूम होगा कोरोना की वजह से। सो अगर सेशन चल रहा होता तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस क्या, अर्जेंट पब्लिक या खाने पीने की चीजें कैसे पहुंचे, इन सब तरीके के जो डिस्कशन है वो 2 आवर डिस्कशन में हो सकते हैं। मैक्सिमम टाइम फॉर डिस्कशन जो है उसमें 2 घंटे मिलते हैं। अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस की चीजें मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इसमें डिस्कस करते हैं। स्पीकर ने जो है हर वीक में 2 डेज अलॉट किए हैं, अलॉट करता है जनरली फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन, ठीक है। सो 2 डेज आर अलॉटेड इन अ वीक फॉर शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन। अनदर टर्म यू माइट हैव हर्ड, हाफ एन आवर डिस्कशन, खुद ही बता रहा है, हाफ नाम ही बता रहा है, 30 मिनट्स। इट इज मेंट फॉर डिस्कसिंग सफिशियंट पब्लिक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट जिसपे ऑलरेडी बहुत डिबेट हो चुका है, उस पर 30 मिनट और आगे पीछे से उससे रिलेटेड चीजें हम डिस्कस करते हैं, ठीक है। ऑलरेडी इस पर डिबेट चल रहा था, हो चुका है, पहले हो चुका है, उस पर 30 मिनट्स का और डिस्कशन और डिबेट्स होते हैं। स्पीकर इसमें हर वीक में 3 डेज अलॉट करता है इन अ वीक फॉर हाफ एन आवर डिस्कशन। ये हाफ एन आवर डिस्कशन के लिए कोई फॉर्मल वोटिंग या मोशन पास नहीं करना होता है। सेम वे इसके लिए भी आपको शॉर्ट ड्यूरेशन डिस्कशन के लिए भी कोई मोशन या कोई आपको इंपॉर्टेंट मोशन या कोई आपको वोटिंग नहीं करनी होती है पास। एक चीज और आपको एक पॉइंट और बताना चाह रहा हूं, दो इट इज नॉट मेंशन द पीपीटी, देयर आर सम प्रिविलेजेस व्हिच आर गिवन टू मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। सो एक प्रिविलेज जैसे है आपका व्हिच आई कैन टेल यू, दैट इज फ्रीडम ऑफ स्पीच। सो पार्लियामेंट्री प्रोसीडिंग्स में जितनी भी बातें ये लोग बोलते हैं या डिस्कशंस होते हैं, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच में आते हैं, इस पर डिफॉर्मेशन का केस नहीं हो सकता है, नो डिफॉर्मेशन, ठीक है। फिर इनके कुछ कलेक्टिव प्रिविलेजेस होते हैं, जैसे अगर कोई पार्लियामेंट के रूल्स को उसका मेंबर या आउटसाइडर ब्रीच करता है, सो पार्लियामेंट इज एम्पावर्ड टू पनिश इट्स मेंबर और आउटसाइड मेंबर जो उसका मेंबर नहीं भी है, अगर वो प्रिविलेजेस का ब्रीच कर रहा है तो पार्लियामेंट कैन पनिश उन दोस पीपल। किनको पनिश करता है, अपने मेंबर्स को ही पनिश कर सकता है अगर वो प्रिविलेज का ब्रीच कर रहे हैं। कई बार आउटसाइडर्स ब्रीच करते हैं, नॉट द मेंबर्स, उनको भी पनिश कर सकता है। पार्लियामेंट अगर सेशन में है तो अरेस्ट नहीं होता है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, सेशन के बाद क्रिमिनल केसेस में अरेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। जब पार्लियामेंट सेशन में है तो एज अ विटनेस आप मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को कॉल नहीं कर सकते टू द कोर्ट। वन सेशन विल बी ओवर, देन द पर्सन विल गो, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट विल गो फॉर बीइंग अ विटनेस और ही विल गिव हिज एस्टिमेट। तो ये कुछ प्रिविलेजेस हैं जो मैंने पीपीटी में नहीं डाले थे, उतर गया था, मैंने वो भी आपसे डिस्कस कर लिया। जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है रिगार्डिंग लोकसभा, राज्यसभा, कंपोजिशन, क्वालिफिकेशन, इंपॉर्टेंट टर्म्स, ये हमने कवर कर लिए। नेक्स्ट चैप्टर में आई एम थिंकिंग टू डिस्कस सम इंपॉर्टेंट केसेस विद यू, तो केसेस डिस्कस करेंगे। उसके बाद एक या दो और लेक्चर लगेंगे मुझे लगता है कॉन्स्टिट्यूशन में, और उसके बाद हम लोग कॉन्स्टिट्यूशन वाइंड अप करके लीगल रीजनिंग और बाकी जो लॉ के सब्जेक्ट्स हैं जो इंपॉर्टेंट है क्लैट के लिए, एलेट के लिए, स्लैट के लिए, बाकी मेजर लॉ एंट्रेंस के लिए। थैंक्स फॉर टुडे। आप लोगों के क्वेश्चन मेरे पास आ रहे हैं मेरे मोबाइल पे भी और मेरे ईमेल आईडी पे भी, कीप सेंडिंग देम, आई एम रिप्लाइंग टू ईच ऑफ यू। और थोड़ा कभी कभी टाइम लग जाता है, एज आई सेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं। जो लोग पहली बार क्लास कर रहे हैं वो मेरा नंबर नोट कर लीजिए, इस पर आप व्हाट्सएप भेज सकते हैं। और जो मेरा ईमेल आईडी है मैं इसको कैपिटल में लिख रहा हूँ, स्मॉल में है विदाउट कैप्स, आपको इसलिए लिख रहा हूँ कि इसलिए इसमें राइटिंग साफ नहीं आती है। नितिन राकेश llb@gmail.com। सो यू कैन सेंड मी योर डाउट्स ऑन दिस और ऑन दिस, दिस इज माय ईमेल आईडी, दिस इज माय व्हाट्सएप नंबर। बाय बाय, हैव अ गुड डे।